यहाँ से ट्रांसफर हो रहा है दोबारा। हाँ तो मैं भी जा। कितने टाइम से? सर ये 3-4 डेज से, मतलब पास 3-4 डेज से। बाकी और कोई नेक में कोई पेन? हाँ तो ये थोड़ा इस वाली मसल में भी पेन है, ये और ये मसल में भी पेन है, थोड़ा टर्निंग में प्रॉब्लम होती है। करना जैसे इस पॉइंट से थोड़ा उधर नहीं जा पा रहा है, इस पॉइंट से पीछे की तरफ। इधर इधर तो ठीक है फिर भी। इसी हाथ में आ रहा है? जी सर। ये जी सर। थोड़ा सीधा बैठेंगे। हाँ। अभी इनका कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे, गहरी सांस लेंगे, छोड़ देंगे। लूज छोड़ेंगे बॉडी, ठीक है। मूव करना, मूव करना। कैसा लग रहा है भाई अभी? सर काफ़ी बेटर है, रेंज ऑफ मोशन थोड़ी सी इंक्रीज हुई है, मतलब टर्न कर पा रहा हूँ, मेरे को काफ़ी बेटर है। इससे बेटर है। और मतलब पेन भी बड़ा